मात्र 90 रुपीज़, 90 रुपया ओनली। पैन में जो अभी तेल आ चुका है ना, इसको थोड़ा सा पहले इसमें फ्राई, अदरक लहसुन का पेस्ट आ गया है, प्याज आ चुका है जो कि पहले से फ्राई करके रखे हुए थे, गरम मसाला, अच्छा मेथी है, मेथी, आधा टमाटर भी आ गया है। ग्रेवी बना हुआ था, थोड़ा सा ग्रेवी को भी चिकन रेडी हो चुका है। 2 पीस चिकन, चावल, भुंजिया, प्याज, मिर्ची और अचार, इतना सारा आइटम है और प्राइस है मात्र 90 रुपीज़, 90 रुपया ओनली। ग्रीन चावल का क्वालिटी है एकदम फ्रेश, एकदम गाढ़ा गाढ़ा ग्रेवी है, बहुत ही अच्छा टेस्ट लगा। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें।